भाई रिएक्शन तो चेकआउट करो, कतई क्रेजी साउंड आ रहा है भाई। ऐसे राइडर से 2 कदम दूर ही रहना चाहिए भाई। और यार मैंने हमेशा देखा है कोई भी ऐसा राइडर रहता है ना, मेरी बाइक को देख के क्यों ताव में आ जाता है। मतलब मैं इसे किसी को बोलना नहीं चाहता हूँ, किसी भी बाइक को, बिकॉज यार स्प्लेंडर भी हो उसकी भी कभी बुराई नहीं करता हूँ, बट यार ऐसे लोगों को क्या पता क्या ताव आ जाता है। ये देखो हल्की सी स्पीड बढ़ा रहा हूँ, ये भी आगे तेज कर रहा है।